is Virat Thakur and you are watching Virat Genius channel and Virat Genius your English channel. रोज कंप्यूटर की नई जानकारी जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अगर वीडियो पसंद आए हो तो शेयर करें। हेलो गाइस, आज फिर मैं नई जानकारी लेके आपके सामने हाजिर हूँ। तो दोस्तों, आज मैं आपको कंप्यूटर के माध्यम से हिंदी इंग्लिश वॉइस टाइपिंग करना बताऊंगा, तो वीडियो देखते रहें। गूगल पे हम सर्च करेंगे DICTATION dictation.io तो आपके सामने कुछ ऐसे पेज खुलेगा। तो आपको सबसे ऊपर जो एक dictation.io लिखा है उस पर क्लिक करना है। इसमें कोई भी भाषा में हम टाइप कर सकते हैं। हिंदी, इंग्लिश, तमिल, मराठी, जितनी भी भाषा होती हैं इन सब भाषाओं में आप वॉइस टाइपिंग कर सकते हैं। फिर आपको यहाँ ब्लू कलर का लॉन्च डिक्टेशन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करना है। तो फिर आपका सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। तो दोस्तों, इसमें मैं आपको टाइप करके दिखाता हूँ बिना कीबोर्ड के। देखिए, हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विराट ठाकुर। आप देख रहे हैं विराट जीनियस चैनल एंड विराट जीनियस योर इंग्लिश चैनल। दोस्तों, अगर अब तक कैच करने में थोड़ा टाइम लेता है, मैं इसको अच्छे से बताता हूँ। अब तक ये एक्स्ट्रा तक को काट देता हूँ। हमारी वीडियो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, लाइक करें और अगर वीडियो पसंद आए हो तो शेयर करें। यह थे कंप्यूटर वॉइस टाइपिंग वीडियो द्वारा टाइप करने की जानकारी। अगर वीडियो आपको रोचक लगे कमेंट पर ज़रूर कमेंट करें और रोज़ नई लेटेस्ट जानकारियाँ प्राप्त करने के लिए हमसे जुड़े रहें। धन्यवाद। नमस्कार।